वालेकुम दोस्तों दोस्तों मैं हूं आपका जाना पहचाना ए आर डेंटर दोस्तों ये देख सकते हैं बम्पर ये तीन पीस बम्पर है ये एक्सीडेंट हो गया था और इसके तीन टुकड़े हो गए लेकिन ये बहुत महंगा बम्पर है इसलिए हम इसे ही आपको रिपेयर करके दिखाएंगे कि ये रिपेयर किस तरीके से होता है और कितना मज़बूत होता है तो ये बम्पर हम आपको जोड़ के दिखाएंगे तीनों पीसों को एक जगह पर रखकर उसके जहाँ से टूटा हुआ है वहीं पे लेवर रख के बिल्कुल और गरम करके अंदर शीट वग़ैरह कोई चादर कोई जाली वगैरह कुछ लगाकर इसको मज़बूत करके दिखाएंगे और गाड़ी में फिट करके भी दिखाएंगे इसको कलर करके भी दिखाएंगे आपको बिल्कुल पता भी नहीं चलेगा तो ये हीट गन है सबसे पहले हीट गन से इसे गर्म करके बिल्कुल अपनी शेप में लेके आना है ताकि वहीं पे जहाँ से टूटा हुआ है वहीं पे जाके फिट हो सके तो हमने अपने स्क्रीन पर नंबर दे दिया अगर किसी ने भी अपना बम्पर बनवाना हो किसी भी गाड़ी का महंगे से महंगा बम्पर और हल्के से हल्का बम्पर जो भी बम्पर आपने या प्लास्टिक का कोई भी ऐसा पार्ट्स जो आपका ख़राब हो गया है टूट गया है वो बनवाना चाहें रिपेयर करवाना चाहें हमारे नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं इसलिए हमने स्क्रीन पर अपना नंबर दे दिया है आप हमें उस व्हाट्सएप पर तस्वीर भी भेज सकते हैं कि ये चीज़ है और ये हमने रिपेयर करवाना है ये बनवाना है आप मशवरा भी ले सकते हैं तो ये बम्पर को हम हीट दे के इसको अपनी शेप में लेकर आएंगे शेप में लाकर फिर इसके बराबर रखकर और फिर इसको हम पक्का करेंगे और मजबूत करके फिर आपको दिखाएंगे फिट करके कि ये देखें ये वही बम्पर है जिसके तीन पीस थे एक पीस वाला भी लोगों से बहुत मुश्किल से जुड़ता है और फिर वहीं से पोलीगेट वगैरह क्रैक हो जाती है लेकिन हम आपको ऐसा काम करके देंगे इन श्ला जहाँ से टूटा है वहाँ से पोलीगेट भी क्रैक नहीं होगी कलर भी ख़राब नहीं होगा और वैसा ही सेम टू सेम बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नए की तरह तो ये आप देख सकते हैं अंदर से हमने इसको बराबर करके शेप बना के अंदर से इसको जाली वगैरह लगाना शुरू कर दी है तो ये जो गैप है ये आप देख रहे हैं ये सलेंसर का शेप है जहाँ सलेंसर आता है क्योंकि ये पीछे का बम्पर है रेयर बम्पर इसे कहते हैं बैक बम्पर भी कहते हैं तो ये गाड़ी का बहुत महंगा बम्पर है जो बहुत ज़्यादा अमाउंट से मिलता है इसलिए हम इसी को हम रिपेयर करके दिखाएंगे ये अंदर से हमने रिपेयर कर दिया है और बाहर से आप कंडीशन देख सकते हैं बाहर से भी हम इसे बिल्कुल ओके करेंगे इन कोई पहचान नहीं सकेगा कि ये वही बम्पर है जो तीन पीस में था तो ये बाहर से भी हम रिपेयर कर रहे हैं इसके बाद इसकी ग्रैंडिंग करेंगे और अंदर से भी सारा रिपेयर करके आपको दिखाएंगे फिर गाड़ी में फिट करके भी दिखाएंगे तो ये वही बम्पर है जिसके तीन पीस थे आप देख सकते हैं एक लेफ्ट साइड का पीस एक राइट साइड का पीस एक सेंटर का पीस ये तीनों पीस थे जो हमने रिपेयर किए हैं और ये कंडीशन आपके सामने है अब इसे हम फिट करेंगे गाड़ी में फिट करके बल्कि हम आपको अंदर से भी दिखाते हैं ये देखें ये बिल्कुल ओके हो गया और ये देखें जाली भी लग गई है अंदर से बिल्कुल मजबूती की तरह देख सकते हैं कितना बड़ा बम्पर है और ये गाड़ी में हमने फिटिंग भी कर दी है और ये देखें ये तीन पीस वाला वही बम्पर गाड़ी देखें और बम्पर देखें बिल्कुल वही अपनी फिटिंग में उसी शेप में बिल्कुल ओके के तो ये हमारा काम है दोस्तों अगर आपने अपना बम्पर बनवाना हो रिपेयर करवाना हो टूटा हुआ हो खराब हो एक्सीडेंट हो दबा हुआ हो हम उसे रिपेयर करके आपको जीरो मीटर की तरह दे देंगे तो जिसने भी बम्पर बनवाना हो स्क्रीन पे हमने आपको नंबर दे दिया था वो हमसे रबता करके हमारी वर्कशॉप पे आए और आके बम्पर रिपेयर करवा लें ये देखें ये अब अस्तर लग गया है अब इसे ये कलर हो रहा है लेकिन देखें कहाँ है वो जोड़ कहाँ से टूटा हुआ है आपको कहीं से भी नज़र नहीं आएगा क्योंकि हम काम ऐसा करते हैं लाजवाब ठीक है दोस्तों अल्लाह हाफिज़